Hello everyone, welcome to Internet Learning. Hope you all are doing well. So today we are going to study chapter number 5 of class 6 civics and the chapter's name is Panchayati Raj. So first of all, if you haven't studied the previous chapters, then please click on the I button, there you will find the playlist. And if you are new to the channel, then please subscribe it and don't forget to press the bell icon so that you never miss an update. So let's start with our today's chapter, Panchayati Raj. So in the previous chapters, we have already discussed about the government, what is government, what are the roles of government, and how government takes decisions and we have to follow those decisions. And in the third chapter, we discussed about the levels of government, that there are three levels of government. The lowest one is the local level, and then above it, there is state level, and in the topmost level there is national level of government, right? So in this chapter we will study the Panchayati Raj, which is about the local government, right? So in this chapter we are going to study how the local government, the government which is at the lowest level, like it is a pyramid, and here it is local government, then above this local government, and above this there is state government, and here it is central government, right, or union government. So in this chapter we will talk about this level, how the government at this level works, right? So till now we have also learned that people choose their representatives through elections, and those representatives take decisions on the behalf of the people. So now we know that representatives take decisions, but what happens after people elect their representatives? So this is a question which need to be answered, and after that we will also focus on how are decisions made, right? We know decisions are made by representatives, but how these decisions are made, how the representatives take decisions, right? So as I've already told you that in this chapter we will talk about the local government, so here we will focus on how the decisions in the rural areas take place, right? How the decisions in the rural areas are made. So here we will learn about Gram Sabha. So jaisa ki word se hi pata chalta hai ki gram matlab hota hai gaon, right? Sabha matlab hota hai meeting, right? So isme hum dekhenge ki ye jo Gram Sabha hai, ye gaon ke logon ki ek meeting hoti hai, theek hai, jisme sabhi log aate hain, milte hain aur apne elected representatives se apni problems share karte hain, उनसे सवाल पूछते हैं कि आपने क्या क्या किया, और जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स हैं फिर उनको आंसर देते हैं, राइट? सो इट्स अ काइंड ऑफ मीटिंग वेयर ऑल द पीपल्स ऑफ अ पर्टिकुलर एरिया, पर्टिकुलर विलेज कम मीट एंड दे सीक फॉर आंसर्स ऑफ देयर प्रॉब्लम्स फ्रॉम देयर इलेक्टेड मेंबर्स, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स. सो एज यू कैन सी इन दिस पिक्चर दैट हियर द पीपल आर सिटिंग, सो दीज आर विलेजर पीपल एंड दीज आर द इलेक्टेड मेंबर्स, राइट? So here a story of Hardas village is given, and with the help of this story of Hardas village we will discuss about various topics, right? So it's a special day today, everyone's rushing out to get to the Gram Sabha. So aaj ka din jo hai wo bahut hi special hai. Kyun? Kyunki sabhi log jo hain wo Gram Sabha ki meeting ke liye taiyar ho rahe hain, nikal rahe hain. Par aisa kyun? Kyun sabhi log jaldi jaldi ja rahe hain? Kyun Gram Sabha ke liye itne excited hain log? Kyunki aaj jo hai Gram Sabha अपनी पहली मीटिंग होल्ड कर रही है इलेक्शंस के बाद, मतलब कि उस गांव में नई ग्राम पंचायत चुनी गई है, राइट? कि अभी अभी ग्राम पंचायत के इलेक्शंस हुए हैं और नए लोग, नए इलेक्टेड मेंबर्स चुनकर आए हैं, और अब वो नए लोग पहली बार मीटिंग होल्ड कर रहे हैं. तो इसीलिए सब लोग जो है वो एक्साइटेड हैं कि आज जो नए लोग इलेक्ट होकर आए हैं वो हमारे विलेज के लिए क्या क्या प्लान लेकर आए हैं, राइट? वो हमारे विलेज के लिए, हमारे गाँव के लिए, उसकी डेवलपमेंट के लिए क्या क्या काम करने वाले हैं, राइट? सो the people of Hardas village are keen to find out what their new panchayat leaders have planned for the village, ki jo unke naye panchayat leaders hain unhone unke village ke liye kya kya planning ki hui hai, right? So aage hum dekhenge ki kis tarah meeting mein kaam chalta hai, kis tarah log jo hai apni baatein rakhte hain, elected members se baat karte hain. So this was an introductory video of this chapter, and in the next video we will talk about Gram Sabha, right? Gram Sabha. So pichle video mein humne dekha ki kis tarah हरदास विलेज के जो लोग थे वो लोग रेडी हो रहे थे और वो लोग बहुत एक्साइटेड थे ग्राम सभा की मीटिंग में जाने के लिए, क्योंकि न्यू ग्राम पंचायत जो है वो चुनकर आई थी, एंड जो नए रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो फर्स्ट टाइम ग्राम सभा की मीटिंग रख रहे थे, एंड
लोग जो है वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे ये देखने के लिए कि उनके न्यू पंचायत लीडर्स ने किस तरह के प्लान्स बनाए हैं विलेज के लिए, राइट। सो इस सेक्शन में हम यही देखेंगे कि जब हरदास विलेज के जो लोग हैं वो मीटिंग में पहुंच जाते हैं तो किस तरह आगे प्रोसीडिंग्स होती हैं, कि उस ग्राम सभा में क्या क्या काम होता है, किन किन मुद्दों पर बातें होती हैं। सो बिफोर मूविंग फॉरवर्ड लेट्स टॉक अबाउट व्हाट इज ग्राम सभा, राइट। तो ग्राम सभा जो है वो मीटिंग होती है ऑफ ऑल अडल्ट हु लिव इन द एरिया कवर्ड बाय द पंचायत, राइट। कि जितने भी अडल्ट जो हैं उस ग्राम पंचायत के एरिया में जितने भी अडल्ट रह रहे हैं वो लोग इस मीटिंग में पार्ट ले सकते हैं, वो लोग की मीटिंग होती है, राइट। सो ये क्या है, एरिया कवर्ड बाय अ पंचायत। तो क्या होता है कि हर एक पंचायत को एक पर्टिकुलर एरिया दिया जाता है। तो हो सकता है कि उस पंचायत को एक गांव दिया जाए, या फिर कभी कभी होता है कि एक से ज्यादा गांव भी दिए जाते हैं, राइट, एक पंचायत को। तो जो भी एरिया उस पंचायत के अंडर आता है, उस पंचायत उस एरिया में रहने वाले जितने भी अडल्ट हैं तो उन सभी अडल्ट की मीटिंग होती है ये ग्राम सभा, राइट। और कोई भी वो इंसान जो कि 18 ईयर्स का है या फिर उससे बड़ा है एंड जिसके पास वोटिंग राइट है, मतलब जिसको वोट देने का अधिकार मिल चुका है, वो इस ग्राम सभा का मेंबर बन सकता है। अब क्या होता है कि हर एक विलेज पंचायत को कुछ वार्ड्स में डिवाइड कर दिया जाता है, राइट। सो मान लो कि एक विलेज पंचायत का एरिया है, ठीक है, अब इसको कुछ छोटे छोटे वार्ड्स में बांट दिया गया, राइट, कि इसके भी टुकड़े कर दिए गए, जैसे ये एक पार्ट हो गया, फिर ये एक पार्ट हो गया, ये एक पार्ट हो गया, तो कुछ इस तरह 1, 2, 3, 4, 5, तो कुछ इस तरह उस एरिया को कुछ पार्ट्स में, कुछ वार्ड्स में डिवाइड कर दिया गया, राइट। वार्ड्स मीन स्मॉलर एरियाज, राइट। अब हर एक वार्ड में जो भी रहने वाले लोग हैं वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, राइट, कि मतलब हर एक वार्ड से एक रिप्रेजेंटेटिव को चुना जाता है, कि इस वार्ड से एक रिप्रेजेंटेटिव को चुना जाएगा, फिर इस वार्ड से भी, फिर इससे इससे इससे, राइट, कि सभी वार्ड्स में रहने वाले लोग अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव को चूज करेंगे। और जो लोग चुन के आते हैं हर एक वार्ड में से, उन्हें क्या कहा जाता है, वार्ड मेंबर, राइट, पंच कहा जाता है उन्हें। एंड ये जो वार्ड मेंबर्स हैं ये आगे सरपंच को इलेक्ट करते हैं जो कि पंचायत प्रेसिडेंट होता है, राइट। ये जो भी पूरी मीटिंग है, जो भी पंचायत है, उसका हेड कौन होता है, पंचायत प्रेसिडेंट, ये सरपंच होता है, राइट, और इसे ये वार्ड मेंबर्स इलेक्ट करते हैं। और सभी वार्ड पंचेस एंड जो सरपंच हैं वो मिलकर ग्राम पंचायत बनाते हैं, राइट। और ये जो ग्राम पंचायत है वो 5 साल के लिए इलेक्ट होती है, राइट। जैसे कि हमने पढ़ा था पिछले चैप्टर में कि इंडिया में जो भी गवर्नमेंट है वो 5 साल के लिए इलेक्ट होकर आती है, राइट, और हर 5 साल के बाद फिर से इलेक्शन होते हैं। और अगर वही जो भी पर्सन है वो अगर वापस से पावर में आना चाहता है तो उसे वापस से इलेक्शन लड़ने पड़ेंगे, राइट। तो ग्राम पंचायत जो है वो भी 5 साल के लिए इलेक्ट की जाती है। सो इस ग्राम पंचायत के पास एक सेक्रेटरी होता है, उसका एक सेक्रेटरी होता है, और ये ही सेक्रेटरी जो है वो ग्राम सभा का भी सेक्रेटरी होता है, राइट। मतलब ग्राम पंचायत एंड ग्राम सभा का एक ही सेक्रेटरी होता है, और इस पर्सन को कोई इलेक्ट नहीं करता, ये चुनाव लड़कर ये जीत के नहीं आता, इसको गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, राइट। अब इस सेक्रेटरी का काम क्या होता है, ये जो सेक्रेटरी है ये ग्राम सभा की और ग्राम पंचायत की मीटिंग्स बुलवाता है, राइट, ठीक है, मीटिंग्स अरेंज करता है और सारा रिकॉर्ड रखता है कि भाई क्या क्या काम हो रहा है, राइट, एंड कीपिंग अ रिकॉर्ड ऑफ द प्रोसीडिंग्स, कि वो जो भी काम चल रहा है ग्राम पंचायत में, ग्राम सभा में, उन सबका रिकॉर्ड रखता है। सो अब देखते हैं कि हरदास विलेज की ग्राम सभा में क्या क्या काम हुए, राइट। सो जो ग्राम सभा है उसमें क्या होता है कि जो ग्राम पंचायत के प्रेसिडेंट होते हैं एंड जो बाकी मेंबर्स होते हैं पंचायत के, वो सभी एक प्लान रखते हैं सभी लोगों के सामने, विलेजर्स के सामने, कि किस तरह वो एक रोड को जो कि उनके विलेज को मेन हाईवे से कनेक्ट करता है उसको रिपेयर कराने का प्लान कर रहे हैं, क्योंकि उस रोड की जो है हालत एकदम खस्ता है, खराब है, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो रोड मेन हाईवे से गांव को जोड़ता है उसका सही होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। सो इसीलिए सबसे पहले वो लोग सामने रखते हैं प्लान को कि हम लोग इस रोड को रिपेयर कराने की सोच रहे हैं और हम इस तरह इसे रिपेयर करवाएंगे। और उसके बाद डिस्कशन जो है वो वाटर एंड वाटर शॉर्टेज से रिलेटेड होने लगती है। सो एक विलेजर था तीजिया, वो फिर इस डिस्कशन को शुरू करता है और कहता है कि द वाटर प्रॉब्लम इन हरदास हैज़ बिकम वेरी एक्यूट, कि हमारे गांव में, हरदास में, ये जो वाटर प्रॉब्लम है, पानी से जुड़ी जो समस्या है, अब वो बहुत ज़्यादा बड़ी हो चुकी है। अब ज़मीन का जो पानी है वो बहुत ज़्यादा नीचे जा चुका है, कि जो हमारा हैंडपम्प है वो उसको ऊपर नहीं ला पा रहा, राइट। तो जब हैंडपम्प लगाते हैं तो क्या होता है कि पूरा ड्रिल किया जाता है अंदर तक, और जहाँ पर पानी होता है वहाँ तक पूरा ड्रिल किया जाता है, ठीक है, और फिर हैंडपम्प से ये पानी जो है वो ऊपर आ जाता है।
सो अब अगर पानी जो है वो यहाँ के बजाय यहाँ आ जाए, मतलब पानी का लेवल जो है वो कम हो गया और पानी जो है वो नीचे आ गया, अब ड्रिलिंग तो सिर्फ यहाँ तक हुई थी, तो हैंडपम्प जो है वो पानी ऊपर नहीं खींच पाएगा क्योंकि पानी का लेवल यहाँ तक आ चुका है। सो वही जो है तीजा प्रॉब्लम बता रहा है कि पानी का स्तर जो है वो इतना गिर चुका है कि अब हैंडपम्प से ऊपर पानी नहीं आ पा रहा और टंकियों में भी मुश्किल ही कोई पानी आता है, बिल्कुल नहीं आता, राइट। और हमारे गाँव की औरतों को 3 किलोमीटर दूर सुरू रिवर पे जाना पड़ता है, सुरू नदी पे जाना पड़ता है पानी लेने के लिए। देखो कितनी ज़्यादा दिक्कत हो चुकी है कि 3-3 किलोमीटर दूर जाके एक रिवर से पानी लाना पड़ता है औरतों को। सो एक मेंबर ने क्या बोला कि क्यों ना भाई एक काम करें कि सुरू रिवर से पाइप से वाटर ले आए यहाँ तक और एक ओवरहेड टैंक में स्टोर कर ले और उसके बाद पूरे विलेज को सप्लाई करते रहेंगे, तो पाइपिंग सिस्टम का सजेस्ट किया। बट बाकी लोगों ने कहा कि नहीं भाई ये तो बहुत ज़्यादा महंगा है, राइट। और उन लोगों ने कहा कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा महंगा सिस्टम है, तो इससे अच्छा एक काम करते हैं कि क्योंकि पानी का स्तर जो है वो नीचे चला गया है, तो जो हैंडपम्प्स हैं उनको भी और ज़्यादा डीप कर देते हैं, उनको भी और ज़्यादा गहरा कर देते हैं, उस लेवल तक खोद देते हैं जहाँ तक कि पानी है, राइट। इस सीज़न का काम तो चल जाएगा फिर इस हिसाब से। बट टीजिया कहता है कि दिस इज़ नॉट इनफ, ये काफ़ी नहीं है, मतलब ठीक है इस सीज़न का काम तो चल जाएगा बट आने वाले सीज़न में क्या होगा, हमें कुछ ऐसा करना होगा जो थोड़ा परमानेंट हो, जो लंबे समय के लिए हमें फ़ायदा दे सके, क्योंकि ग्राउंड वाटर का जो लेवल है वो हर साल कम होता जा रहा है ना, कि मतलब 7-10 साल तो पानी कम होता जा रहा है, तो तुम एक सीज़न की तो सोच लोगे बट बाकी सीजन्स का क्या होगा, तब भी तो पानी की दिक्कत आएगी ना। तो वो वही कहता है और फिर वो कहता है कि वी आर यूजिंग मोर वाटर देन इज सीपिंग इन टू द ग्राउंड, कि मतलब जितना पानी ग्राउंड में जा पा रहा है, जैसे बारिश होती है, राइट, तो बारिश होती है तो फिर क्या होता है कि ज़मीन जो है वो पानी सोख लेती है और फिर वो ग्राउंड वाटर में चला जाता है, राइट, वो ग्राउंड वाटर बन जाता है, नीचे चला जाता है। तो तीजा कहता है कि जितना पानी ये पूरा ग्राउंड वाटर में जा पाता है इस तरह सीपिंग के थ्रू, उससे कहीं ज़्यादा तो हम यूज़ कर लेते हैं, राइट। सो मान लो एक बाल्टी आपके पास, राइट, एक बाल्टी आपके पास और इस बाल्टी में बहुत धीरे धीरे टंकी से पानी गिर रहा है, एकदम बूंद बूंद, राइट, और मान लो बाल्टी यहाँ तक भरी है और आप जल्दी से क्या कर रहे हो, अब मग भर भर के नहाए जा रहे हो, पूरे मग भर भर के नहाए जा रहे हो, तो पानी जो है वो जल्दी नीचे चला जाएगा कि नहीं, भाई भर तो वो बूंद बूंद रहा है पर आप निकाले इसमें से पूरा मग रहे हो, राइट, तो पानी का लेवल नीचे चला जाएगा, ठीक है। और एक पॉइंट ऐसा भी आएगा कि वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा क्योंकि इसके भरने की स्पीड तो है वो तो बूंद बूंद है, राइट। तो वही है कि पानी जो है जितना सीप नहीं हो रहा है, जितना कि जमीन में जा नहीं रहा, उससे कहीं ज्यादा तो हम लोग यूज कर ले रहे हैं। सो उसके बाद एक और दूसरा मेंबर था अनवर, वो बोलता है कि मैंने महाराष्ट्र के एक विलेज में पानी को कंजर्व करने के और उसे रिचार्ज करने के, उसको रिफिल करने के तरीके देखे हैं। कहाँ देखे हैं कि उस विलेज में मैं गया था अपने ब्रदर से मिलने, वहाँ उसका भाई रहता है, तो वहाँ पे उसने देखा कि वहाँ के लोग जो हैं उन लोगों ने अलग अलग तरीके अपनाए हुए हैं वाटर को कंजर्व करने के, सेव करने के और उसको रिफिल करने के, कि भाई मान लो ये कोई ख़त्म हो रहा है पानी, ठीक है, तो वापस से उसमें पानी लाया जाए, तो वो लोग तरीके बहुत अच्छे अच्छे अपनाए हुए हैं। अब वो किस तरह के तरीके हैं, इट वॉज कॉल्ड वाटर शेड डेवलपमेंट एंड ही हैड हर्ड दैट द गवर्नमेंट गेव मनी फॉर दिस वर्क। तो अनवर बताता है कि उस सिस्टम को वाटर शेड डेवलपमेंट सिस्टम कहा जाता है एंड उसने ये भी सुना था कि उस सिस्टम को बनवाने के लिए उस गवर्नमेंट ने भी पैसे दिए थे। और फिर वो ये भी बताता है कि उसके भाई के विलेज में सभी लोग पेड़ उगाते हैं, राइट, उन लोगों ने चेक डैम्स बनवाए हुए हैं, उन लोगों ने टैंक्स बनवाए हुए हैं। सो चेक डैम्स क्या होते हैं कि जो नदी जो है जो इतनी तेज नहीं बह रही है, थोड़ी छोटी नदी है, तो उसमें कुछ बैरियर्स लगा दिए जाते हैं ताकि पानी को जो है कंजर्व कर लिया जाए, ताकि पानी को थोड़ा रोक लिया जाए और फिर उस पानी को बाद में किसी और काम में यूज़ करा जा सके। और इसी तरह टैंक्स जो है वो बनाए जाते हैं ताकि उनमें पानी को सेव किया जा सके। तो सभी लोगों को लगा कि ये जो आइडिया है ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। और फिर विलेजर्स ने क्या कहा ग्राम पंचायत को कि भाई इस ये आइडिया जो है वो अच्छा लग रहा है और आप इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में देखो कि किस तरह हम इसको अपने विलेज में भी ला सकते हैं। सो अभी जो पानी का मुद्दा था वो तो खत्म हो गया, राइट, कि सब लोगों ने डिसाइड किया कि हम लोग ये जो अनवर ने बताया है सिस्टम वाटर कंजर्वेशन का, चेक डैम्स बनाने का और टैंक्स वगैरह बनाने का, तो ये सिस्टम हम भी अपने विलेज में अपना सकते हैं। और उन लोगों ने क्या बोला ग्राम सभा को कि भाई इसके बारे में डिटेल में देख के आना। तो इसके हो जाने के बाद नया टॉपिक पे बात होती है। सो नए टॉपिक जो था वो किस चीज़ के ऊपर था, वो था अबाउट फाइनलाइजेशन ऑफ द लिस्ट ऑफ पीपल बिलो द पॉवर्टी लाइन। अब पॉवर्टी लाइन क्या है, पॉवर्टी लाइन एक स्तर है जिसके नीचे के लोगों को
क्या माना जाता है कि वो थोड़े पीछे हैं हमसे, कि उनको प्रॉपर जो फैसिलिटीज वगैरह होती हैं वो उन तक नहीं पहुंच पाई हैं, राइट। सो जैसे कि अभी इंडिया में क्या है, 972 कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होगा, राइट। मतलब कि अगर कोई फैमिली, कोई इंसान अगर 972 रुपये या उससे कम खर्च कर रहा है मंथली अपने खाने पीने पे या फिर अपने रहने पे, मतलब अपना प्रॉपर जो एक्सपेंडिचर है, अगर वो एक महीने में 972 रुपये कर रहा है या उससे कम कर रहा है, तो वो इस पॉवर्टी लाइन के नीचे आएगा, राइट। तो पॉवर्टी लाइन क्या हो गई, रूरल लोगों के लिए जो कि गांव में रह रहे हैं उनके लिए हो गया 972 रुपीज़ पर मंथ। एंड ऐसे ही जो लोग अर्बन एरियाज में रह रहे हैं, जो शहरों में रह रहे हैं, उन लोगों के लिए पर कैपिटा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर वो है 1407 का, राइट। सो अगर कोई महीने में 1407 रुपीज़ या उससे कम कर रहा है, तो वो इस पॉवर्टी लाइन के नीचे आ जाएगा। सो इस तरह एक लेवल डिसाइड किया गया है। सो इस तरह जो ग्राम पंचायत के एरिया में जितने भी लोग रहने वाले हैं, सो उनमें ये देखा जाता है कि कितने लोग जो हैं वो पॉवर्टी लाइन से नीचे रह रहे हैं, राइट। सो वही लिस्ट जो है वो फाइनलाइज होनी थी कि भाई हमारे गांव से हरदास विलेज जो है उसमें से किन की कितने लोग जो है वो पॉवर्टी लाइन से नीचे आते हैं, राइट। और उस लिस्ट को जो है वो ग्राम सभा से अप्रूव करवाना था। बट जैसे ही उस लिस्ट के नाम पढ़े जाते हैं, सो सारे जो गांव वाले हैं वो फुसफुसाने लगते हैं, वो लोग बातचीत करने लगते हैं, और वो लोग कहते हैं कि नटवर नटवर ने तो अभी जस्ट एक कलर टीवी खरीदा है हाल फिलहाल में, और उसके बेटे ने उसको एक मोटरसाइकिल भी भेजी है। सो वो पॉवर्टी लाइन के नीचे कैसे आ सकता है, राइट। कि भाई जो नटवर है वो तो बड़े अच्छे से, अब टीवी जो है वो बेसिक नेसेसिटी तो है नहीं, अब उसके पास एक्स्ट्रा पैसा होगा जब उसका पेट भर रहा होगा सही से, तभी तो वो टीवी के लिए सोच सकता है, राइट। तो वो टीवी खरीद रहा है, अभी उसके बेटे ने उसको एक बाइक भेजी है। सो इसका मतलब वो तो अच्छा खासा है, उसके पास तो अच्छा खासा पैसा है, वो पॉवर्टी लाइन में कैसे आ गया। और ऐसे ही एक औरत सरोज, वो कहती है सुखी बाई से, दूसरी औरत से कहती है कि भाई हाउ डिड बिरजूज नेम गेट ऑन द लिस्ट, ही हैज सो मच लैंड, कि अब बिरजू का नाम कैसे लिस्ट में आ गया, वो पॉवर्टी लाइन से नीचे कैसे आ गया, भाई उसके पास तो इतनी ज्यादा जमीन है। भाई ये लिस्ट तो जो है उनके लिए ना जो गरीबी रेखा से नीचे हैं, तो इसमें सिर्फ उन्हीं लोगों का नाम होना चाहिए कि जो कि पुअर हैं, गरीब हैं, जो सच में गरीबी रेखा से नीचे हैं। और इसी तरह ओम प्रकाश जो है वो तो एक लैंडलेस लेबरर है, वो तो अपने दिन का 2 टाइम का खाना भी बड़ी मुश्किल से खा पाता है, तो उसका नाम इस लिस्ट में कैसे नहीं है। फिर वो कहते हैं कि नटवर और बिरजू जो हैं वो अमीर चंद के दोस्त हैं, अब अमीर चंद की पावर को कौन सामना कर सकता है उसका, राइट। तो इस तरह बात कर रहे होते हैं। अब अमीर चंद कौन है, अमीर चंद जो है वो अर्लियर जमींदार है विलेज का, मतलब वो हरदास विलेज का जमींदार था पहले, और आज भी उसके पास बहुत सारी जमीन पर कंट्रोल है, राइट। ही हैज सो मच ऑफ लैंड। तो सरोज एंड सुखी भाई जो है वो इस तरह बात कर रहे होते हैं। फिर वो कहते हैं कि ठीक है अब इनका नाम तो है, रहने दो, क्योंकि अमीर चंद से भाई कौन लड़े। पर वो कहते हैं कि हमें ओम प्रकाश का नाम जो है वो जरूर लिस्ट में लाना चाहिए, क्योंकि उसके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। अब सरपंच जो है, सरपंच कौन, पंचायत का प्रेसिडेंट, राइट। अब वो ये सारी चीजें नोटिस कर रहा था, वो देख रहा था कि भाई लोग जो है वो आपस में बात कर रहे हैं, फुसफुसा रहे हैं। तो वो कहता है कि भाई किसी को कोई प्रॉब्लम है, कोई बात है, मेरे को बतानी है तो बताओ। तो सरोज जो है वो सूरजमल को कहने की कोशिश करती कि भाई नटवर और बिरजू के बारे में बात करना, बट सूरजमल जो है वो चुपचाप बैठा रहता, क्योंकि अमीर चंद जो है वो भी ग्राम सभा में बैठा हुआ था और वो सब पे नजर बनाए हुए था कि कौन क्या बात कर रहा है, कौन इसका नाम लेगा नहीं लेगा, राइट। तो इस तरीके से अमीर चंद की नजर थी सब पे। अब अगर सूरजमल नाम ले लेता तो वो डरा हुआ था कि कहीं अमीर चंद उसे परेशान ना करे, मारे ना, तो इसलिए वो चुप रहता है। बट सरोज जो है वो खड़ी होती है और वो कहती है कि ओम प्रकाश का नाम जो है वो बीपीएल में नहीं है, तो उसका नाम जो है वो बीपीएल में जरूर होना चाहिए। अब बाकी लोग भी एग्री होते हैं, बाकी लोग भी कहते हैं कि हाँ हाँ भाई उसकी फैमिली जो है वो बहुत ज्यादा गरीब है, उसका नाम तो जरूर होना चाहिए इस बिलो पॉवर्टी लाइन की लिस्ट में। अब सरपंच जो है वो कहता है कि भाई ओम प्रकाश का नाम छूट कैसे गया, जब गांव के सभी लोगों की लिस्ट बनानी थी जो भी बिलो पॉवर्टी लाइन है, तो उसमें से ओम प्रकाश का नाम कैसे छूट गया। तो जिस इंसान ने ये सर्वे किया था बीपीएल का, वो कहता है कि जब मैं ओम प्रकाश के घर गया था तो उसके घर में ताला लगा हुआ था, वहां पे कोई भी नहीं था, हो सकता है कि वो कोई काम देखने के लिए बाहर गया हो, राइट, कि कोई काम मिल जाए उसे करने को। फिर सरपंच जो है वो इंस्ट्रक्शंस देते हैं, वो कहते हैं कि ओम प्रकाश की फैमिली की इनकम देखी जाए कि क्या वो सच में बिलो पॉवर्टी लाइन में आती है कि नहीं, और अगर आती है तो फिर उसका नाम लिस्ट में इंक्लूड किया जाए। अभी जो हमने मीटिंग देखी ग्राम सभा की, अब ये जो है एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है ग्राम पंचायत को उसका काम जो है वो अच्छे से करने में, राइट। हमने देखा कि किस तरह सबसे पहले ये प्लान रखा जाता है कि किस तरह जो पंचायत है वो एक रोड को रिपेयर कराने का प्लान कर रही है,
फिर आगे लोग और इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ के बारे में डिस्कस करते हैं कि पानी की प्रॉब्लम है और उसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, ठीक है। बिलो पॉवर्टी लाइन की बात होती है, वो लोग कहते हैं कि, वो लोग वैसे आपस में बात कर रहे होते हैं कि जो नटवर है, बिरजू है, उसका नाम तो गलत है, तो हो सकता था कि उनमें से कोई खड़ा भी हो जाता और वो कहता कि इन दोनों का नाम आया हुआ है वो गलत है, बट इनमें से किसी ने नहीं बोला, वो अलग बात है, बट बोलना चाहिए था। तो और इसी तरह जैसे ओम प्रकाश के लिए बोला सरोज ने कि उसका नाम होना चाहिए, तो इस तरह जो ग्राम सभा है वो ग्राम पंचायत के काम करने में और सही राह पे रहने में, कि ये देखने में कि ग्राम पंचायत वो सही से काम कर रहा है, क्या वो सही से पैसा वगैरह यूज़ कर रहा है, क्या कोई वो गलत काम तो नहीं कर रहा, तो ये सारी चीज़ों पे चेक करने में काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है ये ग्राम सभा। कि जब तक लोगों के सामने जो ग्राम पंचायत के लोग हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो आएंगे नहीं, वो ये बताएंगे नहीं कि वो क्या क्या काम करने की सोच रहे हैं, और जब तक वो ये नहीं सुनेंगे कि लोगों की प्रॉब्लम है क्या हकीकत में, तब तक काम कैसे होगा अच्छे से, राइट। सो ये जो डायरेक्ट इंट्रैक्शन है बिटवीन द विलेजर्स एंड द ग्राम पंचायत, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ द ग्राम पंचायत। द ग्राम पंचायत, सो इन द प्रीवियस सेक्शन वी डिस्कस्ड अबाउट ग्राम सभा, दैट हाउ द पीपल ऑफ द विलेज एंड द मेम्बर्स ऑफ ग्राम पंचायत केम टुगेदर, दे डिस्कस्ड लॉट ऑफ मैटर्स, द ग्राम पंचायत डिस्कस देयर प्लान्स फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द विलेज, और इसी तरह काफ़ी सारे मैटर्स पे डिस्कशन चलती है कि भाई क्या क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं गाँव में, किन किन चीज़ों पर काम करना चाहिए ग्राम पंचायत को, तो इसी तरह की सारी डिस्कशंस होती हैं ग्राम सभा में, राइट। सो अब देखते हैं ग्राम पंचायत जो है वो किस किस तरह के काम करती है, राइट। सो ग्राम पंचायत को जो है उसे रेगुलरली मिलना पड़ता है, एक तरह से ग्राम पंचायत के जितने भी मेम्बर्स होते हैं, जो वार्ड मेम्बर्स होते हैं, जो सरपंच होते हैं, उन्हें मीटिंग्स होल्ड करनी पड़ती हैं, जहाँ पे वो डिस्कस करते हैं कि भाई जो हमने प्लान्स रखे हैं ग्राम सभा के सामने, लोगों के सामने, अब उन प्रोग्राम्स को हमें, उन प्लान्स को इम्प्लीमेंट कैसे करना है, राइट। कि भाई प्लान तो बना लिए, अब प्लान जब तक इम्प्लीमेंट नहीं होंगे, जब तक उन पर काम नहीं होगा, तब तक कोई फ़ायदा है नहीं, है ना। तो इसीलिए उनको बैठ के डिस्कस करना पड़ता है कि जो प्लान्स हमने बनाए हैं उनको किस तरह बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा सके, और ये जो भी काम होता है ग्राम पंचायत का, उसे ग्राम सभा के द्वारा अप्रूव करना ज़रूरी होता है, राइट। कि ग्राम सभा के सभी मेंबर्स जो हैं वो एग्री करते हैं कि नहीं ग्राम पंचायत के कामों से, राइट। जो भी वो करना चाह रही है या जो भी उसके प्लान्स हैं, जो भी उसने अभी तक काम किया है, तो उस तरीके से क्या ग्राम सभा उस पर सहमत है, तो सभी लोगों की सहमति होना इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जिन लोगों के लिए वो काम किया जा रहा है, क्या वो लोग खुश हैं भी उस काम से, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है ये जानना, राइट। सो इसीलिए द ग्राम पंचायत हैज़ टू बी अप्रूव्ड बाय द ग्राम सभा। अब कुछ कुछ स्टेट्स में क्या होता है कि ये जो ग्राम सभाज होती हैं वो कुछ कमिटीज़ बना लेती हैं, राइट। जैसे कि हो गया कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट कमिटी, तो कुछ स्पेसिफिक काम करने के लिए एक कमिटीज़ बना ली जाती हैं, राइट। फिर वो उसी काम पे फोकस करती हैं। अब इन कमिटीज़ में कुछ मेम्बर्स तो होते हैं वो ग्राम सभा के होते हैं और कुछ मेम्बर्स होते हैं ग्राम पंचायत के, राइट। और वो साथ मिल के स्पेसिफिक काम को पूरा करते हैं, तो राइट। जैसे कि ये जो कमिटी है वो किससे रिलेटेड है, कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, तो उनके जो भी विलेजेस हैं, जो भी उनके अंडर आते हैं ग्राम पंचायत के अंडर, जो भी विलेजेस आती हैं, तो उन विलेजेस में जो भी कंस्ट्रक्शन का काम है, डेवलपमेंट का काम है, उसकी देखरेख कौन करेगा, ये कमिटी करेगी। तो इस तरीके से और ज़्यादा इफेक्टिवनेस के लिए और ज़्यादा इफ़िशेंसी के लिए, ताकि काम को और बेहतर तरीके से किया जा सके, कुछ कमिटीज़ बना दी जाती हैं, ताकि एक पर्टिकुलर काम पे ज़्यादा फोकस किया जा सके और उसे और बेहतर तरीके से किया जा सके। सो और देख लेते हैं कि हम ग्राम पंचायत का क्या क्या काम होता है। द कंस्ट्रक्शन एंड मेंटेनेंस ऑफ वाटर सोर्सेज, रोड्स, ड्रेनेज, स्कूल बिल्डिंग्स एंड अदर कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज। सो ग्राम पंचायत जो है वो ये पूरा देख रेख करती है, ध्यान रखती है कि उसके एरिया के अंडर जितनी भी ये कॉमन प्रॉपर्टीज हैं, जो कि सभी लोग यूज़ करते हैं, राइट। जैसे कि वाटर सोर्सेज हो गए, कॉमन जो वाटर सोर्सेज होते हैं, रोड्स, ड्रेनेज सिस्टम, जो नाली वगैरह होती हैं, कि क्या वो सब प्रॉपर है, क्या वो काम करने की हालत में है, राइट। कि अगर नालियाँ, पता चले कि नालियाँ जो हैं वो बंद पड़ी हैं, पानी उनमें रुका पड़ा है, पानी आगे ही नहीं जा पा रहा, तो कुछ इस तरीके से उन्हें ध्यान रखना है, उन्हें पूरी मेंटेनेंस करवानी पड़ती है कि सारा काम जो है, सारी चीज़ें जो हैं वो एकदम सही हालत में हो। अब स्कूल बिल्डिंग्स हो गई, पता चले कि बच्चे जिस स्कूल बिल्डिंग में पढ़ रहे हैं वो छत टपक रही है, बच्चे पढ़ पाएंगे अच्छे से, नहीं ना। तो ग्राम पंचायत जो है वो ध्यान रखती है कि इस तरह की सभी चीज़ें जो हैं वो सही हालत में हो। लेविंग एंड कलेक्टिंग लोकल टैक्सेस, तो जो भी एरिया उनके अंडर आता है, उन एरियाज़ में डिफरेंट डिफरेंट तरह के वो लोग टैक्स लगाते हैं और उन टैक्स को फिर वो कलेक्ट करते हैं, राइट।
और उसके बाद उनका काम होता है कि जो गवर्नमेंट स्कीम्स होती हैं उनको इम्प्लीमेंट करना, राइट, उनको एग्जीक्यूट करना. कि गवर्नमेंट तो है वो तो स्कीम्स बना देती है कि भाई गांव वाले एरिया में हमने ये स्कीम बनाई है लोगों के लिए. अब वो स्कीम लोगों को तब तक फायदा नहीं पहुंचाएगी ना जब तक कि उसको इम्प्लीमेंट ना किया जा सके, राइट, लोगों तक पहुंचाया ना जा सके. तो जो ग्राम पंचायत जो होती है वो लोगों तक उन स्कीम्स को पहुंचाने का काम करती है, उन स्कीम्स को एग्जीक्यूट करती है, राइट. अब हमने देखा कि ग्राम पंचायत जो वो इतने सारे काम करती है, वो कंस्ट्रक्शन वगैरह का ध्यान रखती है, वो ये देखती है कि जो भी कॉमन प्रॉपर्टीज़ वगैरह हैं वो सही हालत में हैं या नहीं, उनकी मेंटेनेंस करवाती है और भी बहुत सारे काम करती है. बट ये काम वो करती कैसे है, उसके पास ये सब करने का पैसा कहाँ से आता है? अब पैसा तो लगेगा ना ये सारे काम करवाने में. सो लेट्स सी सोर्सेज ऑफ फंड्स फॉर द पंचायत, कि पंचायत के जो भी फंड्स होते हैं वो आते कहाँ से हैं. कलेक्शन ऑफ टैक्सेस ऑन द हाउसेस, मार्केट प्लेसेस एक्सेट्रा. तो जैसा कि हमने इसमें देखा कि जो पंचायत है वो क्या करती है, टैक्सेस लगाती है अपने जो भी उसका एरिया अंडर आता है. तो उनमें जब वो टैक्स लगाएगी तो उन्हें टैक्स रिसीव भी होगा, ठीक है, वो टैक्स कलेक्ट भी करेगी. तो जो भी टैक्स का पैसा कलेक्ट होगा उसको वो फिर बाकी काम करने में यूज़ करती है. गवर्नमेंट स्कीम फंड्स रिसीव थ्रू वेरियस डिपार्टमेंट्स ऑफ द गवर्नमेंट थ्रू द जनपद एंड जिला पंचायत. तो अब जैसे हमने देखा यहाँ पे कि ग्राम पंचायत इन गवर्नमेंट स्कीम्स को एग्जीक्यूट करती है. अब जब गवर्नमेंट है कोई स्कीम वगैरह बनाती है तो वो उसके लिए कुछ पैसा भी भेजती है, राइट, कि कुछ फंड भी भेजती है जिसके हेल्प से उन स्कीम्स को एग्जीक्यूट किया जा सके. तो इस तरह उन स्कीम्स वगैरह को एग्जीक्यूट करने के लिए ग्राम पंचायत को पैसा मिलता है गवर्नमेंट से, राइट. जैसे कि जनपद हो गया, जिला पंचायत हो गई, तो वो लोग फिर ग्राम पंचायत तक पैसा पहुँचाते हैं. डोनेशन फॉर कम्युनिटी वर्क्स. तो कभी कभी क्या होता है कि बड़े बड़े लोग होते हैं वो लोग डोनेशन दे देते हैं, राइट, जिनके पास पैसा होता है कि किसी पर्टिकुलर काम करवाने के लिए या फिर जनरल डेवलपमेंट के लिए वो लोग डोनेशन दे देते हैं. तो उस डोनेशन का पैसा यूज करती है ग्राम पंचायत डेवलपमेंट वगैरह के लिए, राइट. नाउ लेट्स से व्हाट द हरदास ग्राम पंचायत वाज एबल टू डू. सो पिछले सेक्शन में हमने हरदास विलेज की कहानी पढ़ी थी कि उसमें किस तरह ग्राम सभा जो है वो अरेंज हुई थी और लोगों ने अपनी बातें डिस्कस की थी, राइट. सो उसमें एक मुद्दा उठा था वाटर से रिलेटेड, कि वाटर स्कैर्सिटी हो रही है गांव में. तो इसमें हम देखेंगे कि किस तरह जो हरदास ग्राम पंचायत है उसने उन डिसीजंस पे जो भी डिस्कशन हुए थे ग्राम सभा में उन पर किस तरह आगे काम किया और किस तरह सोच विचार की, प्लानिंग की उस काम को इम्प्लीमेंट करने के लिए, राइट. अब ग्राम सभा होने के बाद जो हरदास ग्राम पंचायत थी उसने एक मीटिंग हेल्ड की, राइट, कि उसने लोगों से तो ये देख लिया कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं लोगों को और अपनी प्लान्स भी बता दिए. अब उसने देखा कि उन प्रॉब्लम्स पे काम किया कैसे जाए. तो कुछ मुद्दे तो हैं वहीं पे उठे थे, वहीं पे कुछ लोगों ने बताया था कि किस तरह उन कामों को सुधारा जा सकता है, कि हम लोग हैंडपम्प्स को डीप कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए हम और भी काम कर सकते हैं, जैसे टैंक्स वगैरह बिल्ड करा सकते हैं, चेक डैम्स लगवा सकते हैं. तो कुछ इस तरह के लोगों ने सॉल्यूशंस भी दिए थे. तो अब हरदास ग्राम पंचायत की जब मीटिंग होती है तो उस मीटिंग में कौन कौन होता है, यहाँ पे अब विलेजर्स नहीं है, राइट, अब यहाँ पे गांव के लोग नहीं है, यहाँ पे पंचज हैं, राइट, जो कि अलग अलग वार्ड से चुन के आए थे, जो मेंबर्स थे वार्ड मेंबर्स जिन्हें पंच कहा जाता है, और सरपंच जो कि पंचायत का प्रेसिडेंट होता है, राइट, और एक और बंदा था वो है सेक्रेटरी. तो ये सभी लोगों ने ये मीटिंग हेल्ड की. तो ये ग्राम पंचायत की मीटिंग में कौन कौन होते हैं, पंच होते हैं, सरपंच होते हैं और सेक्रेटरी होता है, राइट. यहाँ पे विलेजर्स नहीं होते क्योंकि अब विलेजर्स से तो बात हो गई, उनसे तो मुद्दे जान लिए, प्रॉब्लम्स जान ली. सो अब उन प्रॉब्लम से वर्क करने का टाइम है. तो यहाँ पे सिर्फ ग्राम पंचायत के लोग रहते हैं, मेंबर्स वगैरह रहते हैं. सो जब ग्राम पंचायत की मीटिंग हुई तो यहाँ पे भी कुछ लोगों ने वापस से पानी का मुद्दा उठाया कि हमें वहाँ उस पर काम करना होगा, लोगों को सच में समस्या है इससे रिलेटेड. सो फिर उन लोगों ने डिस्कस किया कि जैसे कि सजेशन दी गई थी ना कि किस तरह हमें हैंडपम्प को डीप करवाना पड़ेगा ग्राम सभा में, तो उसी सजेशन पे उन लोगों ने सोचा, डिस्कस किया कि ठीक है हम लोग दो हैंडपम्प्स को और डीप करा देंगे और गहरा खुदवा देंगे जहाँ तक वाटर लेवल है, ताकि पानी मिल सके, और एक वेल को भी क्लीन करा देंगे, साफ करा देंगे, राइट, ताकि पानी की अवेलेबिलिटी हो जाए गांव में, सो दैट द विलेज वुड नॉट गो विदाउट वाटर, ताकि उस सीजन की एटलीस्ट जो समस्या हो रही है पानी की वो खत्म हो जाए. अब सरपंच कहते हैं कि सिंस द पंचायत हैड रिसीव्ड सम मनी फॉर द मेंटेनेंस ऑफ हैंडपम्प्स, तो कि ग्राम पंचायत जो है उसको थोड़ा सा पैसा मिला है हैंडपम्प्स के मेंटेनेंस के लिए, तो उस पैसे को इस काम के लिए यूज किया जा सकता है, राइट, कि हैंडपम्प के मेंटेनेंस के लिए तो पैसा मिला है, तो ये हैंडपम्प्स को गहरा करवाने के लिए और एक वेल को क्लीन कराने के लिए उस पैसे को यूज किया जा सकता है. सो सभी जो मेंबर्स होते हैं वो एग्री हो जाते हैं
और उसके बाद जो सेक्रेटरी है वो इनके डिसीजंस को रिकॉर्ड कर लेता है कि ठीक है ग्राम पंचायत ने ये डिसीजन लिया। अब आप यहाँ पे सबके ना काम देखो किस तरह काम हो रहा है कि जो वार्ड मेंबर्स हैं, जो पंच है, सरपंच है, वो डिस्कस कर रहे हैं मुद्दों पर, वो सॉल्यूशन निकालने की कोशिश कर रहे हैं, और सेक्रेटरी जो है वो उनके डिसीजंस को नोट भी कर रहा है कि क्या क्या डिसीजन लिया गया। हमने पढ़ा था ना कि सेक्रेटरी क्या करता है, वो मीटिंग्स हेल्ड करता है, मीटिंग्स अरेंज करवाता है ग्राम सभा की, ग्राम पंचायत की, और उनके कामों पर ध्यान रखता है, पूरा रिकॉर्ड रखता है कि जो भी काम हो रहा है, क्या काम हो रहा है, क्या डिसीजंस लिए गए, तो इन सभी चीज़ों पर सेक्रेटरी रिकॉर्ड बनाता है। अब शॉर्ट टर्म पे तो बात हो गई कि किस तरह इस सीजन की समस्या को दूर किया जाए पानी की, बट लॉन्ग टर्म का क्या? तो फिर सभी जो मेंबर्स हैं वो लोग लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन के लिए बात करने लग गए कि शॉर्ट टर्म में तो हम नलों को गहरा करवा देंगे, कुओं को साफ करवा देंगे, बट लॉन्ग टर्म के लिए क्या होगा कि भाई ये तो इस सीजन का काम चलेगा, आने वाले और सालों के लिए, ताकि ये प्रॉब्लम हर बार ना आए, वो इंश्योर करने के लिए हमें कुछ और इम्पॉर्टेंट स्टेप्स उठाने होंगे, राइट? तो वो लोग उस चीज़ पे डिस्कस करने लग गए एंड दे वर श्योर दैट द ग्राम सभा मेंबर्स वुड आस्क क्वेश्चंस एट द नेक्स्ट मीटिंग। तो इसमें देखो क्या दिखाया जा रहा है कि वो लोग कह रहे हैं कि फिर अगर हम अभी बात नहीं करेंगे इस मुद्दे पर कि लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन अभी नहीं निकालेंगे, तो फिर अगली जो ग्राम सभा मीटिंग होगी तब लोग हमसे पूछेंगे कि भाई आपने इस चीज़ का क्या सॉल्यूशन निकाला। तो इस तरह आप हर इसमें जो कहानी के थ्रू है आपको सभी के फंक्शंस बताने की कोशिश की जा रही है कि किस तरह पहले एक मीटिंग होती है और उसमें कुछ मुद्दे उठाए जाते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स रखी जाती हैं, सॉल्यूशंस बताए जाते हैं, फिर जो ग्राम पंचायत है वो उन सॉल्यूशंस पर और ध्यान देती है, सोच विचार करती है, ठीक है, फिर उनको इम्प्लीमेंट करने का प्लान बनाती है कि किस तरह उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया जा सके। और फिर जब अगली मीटिंग होती है तो फिर से जो ग्राम सभा के मेंबर्स हैं वो ये पूछते हैं कि पिछले बार जो हमने बात की थी आपने उस पर क्या क्या काम किया है, ठीक है, हम नए मुद्दे तो ले आएंगे, हमारी समस्याएं तो और भी हैं, हम नई मीटिंग में नई समस्याओं पर बात कर लेंगे, पर जो पुरानी समस्याएं थी उनका क्या रहा, उन पर कुछ काम हुआ कि नहीं, तो ये सभी चीज़ें जो हैं वो नई मीटिंग में भी डिस्कस होती हैं। तो इस तरह ग्राम पंचायत के जो भी काम होते हैं उन पर एक चेक बना रहता है, एक तरह से जो ग्राम सभा के मेंबर्स हैं वो ध्यान निगाहें गड़ाए रखते हैं कि ग्राम पंचायत जो है वो किस तरह काम कर रही है और वो सही डायरेक्शन में काम कर पाती है। इस तरीके से सम पंचेस वर आस्क्ड वेदर द वाटरशेड प्रोग्राम वुड मेक अ सब्सटेंशियल डिफरेंस टू द वाटर लेवल। तो कुछ पंचेस ने क्या बोला कि क्या ये जो वाटरशेड प्रोग्राम है उससे वाटर लेवल में कोई डिफरेंस आएगा, क्या उसका पानी का जो स्तर है जमीन में वो ऊपर आएगा। सो वाटरशेड प्रोग्राम में क्या होता है कि काफ़ी सारे ऐसे स्टेप लिए जाते हैं इस प्रोग्राम के तहत कि किस तरह पानी को कंजर्व किया जा सके, स्टोर किया जा सके और ग्राउंड वाटर को रिचार्ज किया जा सके। सो इसी बारे में बात हो रही है कि किस तरह हम इस प्रोग्राम का यूज़ करके, इस प्रोग्राम के हेल्प से वाटर लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं। तो कुछ जो मेंबर्स थे वो इस बारे में बात कर रहे थे। फिर इस मुद्दे पर और भी ज़्यादा बात होती है, डिस्कशंस होती हैं कि क्या किया जा सकता है, क्या चीज़ सही रहेगी, और आखिरकार ये डिसाइड करती है ग्राम पंचायत कि वो लोग ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के पास जाएंगे और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करेंगे इससे रिलेटेड, इस स्कीम पर, ताकि वो लोग करेक्ट डिसीजन ले पाएं कि क्या किया जाना चाहिए आगे। सो जैसा कि आप इन पिक्चर्स में देख रहे हो कि देखो इस पिक्चर में किस तरह पथरीला पथरीला सा पूरा रास्ता है, यहाँ पे एकदम बैरन जमीन है, एकदम बंजर जमीन है, और यहाँ पे देखो किस तरह पानी भी है और यहाँ हरियाली भी आ चुकी है। तो वही दिखा रहे हैं कि वाटरशेड मैनेजमेंट हैज ट्रांसफॉर्म दिस बैरन स्लोप टू अ ग्रीन मेडो इन जस्ट 2 ईयर्स, कि किस तरह सिर्फ 2 सालों के अंदर अंदर वाटरशेड मैनेजमेंट के हेल्प से इस बंजर जमीन को इतने सुंदर से, जहाँ पे घास वगैरह हो रही है, जहाँ पे पानी है, सुंदर से एरिया में बदला जा सकता था, राइट, और बदल दिया गया। सो इस तरह इन सभी सिस्टम्स की हेल्प ले सकते हैं हम, ताकि और वाटर को कंजर्व किया जा सके और जैसे बंजर ज़मीनों को अच्छी हरे भरी ज़मीनों में ट्रांसफॉर्म किया जा सके। सो वहीं यहाँ पे ग्राम पंचायत मेंबर्स जो हैं वो डिस्कस कर रहे थे कि किस तरह वाटरशेड मैनेजमेंट सिस्टम का यूज़ किया जाए और वाटर लेवल को रिचार्ज किया जाए, राइट। सो जिससे रिलेटेड वो और इन्फॉर्मेशन लेंगे ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिस से। 3 लेवल्स ऑफ पंचायत। सो अभी तक हमने हरदास विलेज के स्टोरी की हेल्प से हमने ग्राम सभा के बारे में पढ़ा कि किस तरह ग्राम सभा में काम होता है, डिस्कशंस होती हैं, प्लान्स तरह रखे जाते हैं और सभी लोग अपनी प्रॉब्लम्स वगैरह शेयर करते हैं, गांव वाले जो लोग हैं, और ग्राम पंचायत देखा कि ग्राम पंचायत किस तरह काम करती है, वो ग्राम सभा की मीटिंग के बाद वो अपनी एक मीटिंग होल्ड करती है और जिसमें फिर वो काम करती है कि जो भी मुद्दे आज ग्राम सभा में उठे हैं उन पर किस तरह काम किया जाए, राइट। तो इस तरह वो पूरी प्लानिंग बनाती है, उनको इम्प्लीमेंट करने के तरीके ढूंढती है। सो इस स्टोरी से हम क्या जान सकते हैं कि ये जो पूरा पंचायती राज सिस्टम है ना,
ये एक ऐसा तरीका है जिसके थ्रू जो लोग हैं वो डायरेक्टली अपनी गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, राइट? पंचायती सिस्टम इज अ प्रोसेस थ्रू विच पीपल पार्टिसिपेट इन देयर ओन गवर्नमेंट, राइट? कि जो लोग हैं वो खुद की बनाई हुई गवर्नमेंट में खुद पार्टिसिपेट कर रहे हैं, राइट? तो हमने पिछले चैप्टर्स में पढ़ा था कि गवर्नमेंट जो है वो लोगों द्वारा चुनी जाती है इलेक्शंस के थ्रू, राइट? और जो गवर्नमेंट में लोग हैं वो सभी लोगों के बेसिस पर, उनके बिहाफ पर डिसीजंस लेते हैं और वो सभी लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं। और हमने ये दिखाया था कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में सभी लोग पार्टिसिपेट करते हैं, और कैसे पार्टिसिपेट करते हैं, तो वो है इलेक्शंस के थ्रू अपनी गवर्नमेंट बनाते हैं। तो यहाँ पे वो चीज़ और अच्छे से पता चलती है कि लोग किस तरह डायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं। देखा ना कि ग्राम पंचायत में कौन लोग आए थे, जो कि गांव के लोगों ने खुद चुने थे। अब जब उनको चुन के लाया गया, जब वो चुन लिए गए, तब उनसे गांव के लोग, सभी लोग बात कर रहे हैं, डायरेक्टली इंटरेक्ट कर रहे हैं। ये हमारी प्रॉब्लम्स हैं, इनका क्या क्या सॉल्यूशन हो सकता है, आपने क्या क्या काम किया है अभी तक, और आप आगे क्या करने की सोच रहे हो। तो इन सभी चीज़ों पे वो लोग डायरेक्टली अपने चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव से बात करते हैं, राइट? सो इट इज़ अ वे ऑफ पार्टिसिपेटिंग इन देयर ओन गवर्नमेंट। सो अगर हम रूरल एरियाज की बात करें तो ये जो ग्राम पंचायत है ना, ये डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का सबसे पहला लेवल है, राइट? जैसे कि हमने पूरे देश की बात की थी कि ये पूरा पिरामिड हो गया, यहाँ पे सबसे नीचे हो गई लोकल गवर्नमेंट, ये फर्स्ट लेवल, ठीक है? तो ये होगी लोकल गवर्नमेंट, इसके ऊपर हो गई स्टेट गवर्नमेंट, और इसके ऊपर हो गई सबसे ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट, यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट। अब ये तीन लेवल हो गए, राइट? तो सबसे पहला लेवल क्या हो गया? लोकल गवर्नमेंट का, राइट? जो लोगों से इंटरेक्ट कर दिया। अब इस लोकल गवर्नमेंट में भी ना सबसे पहला टायर हो गया, मतलब ये हमने पूरे ओवरऑल देश का देख लिया, बट अगर हम सिर्फ इस लोकल लेवल की बात करें तो इसमें भी आगे कुछ टायर्स हैं, ये भी कुछ टायर्स में बटी हुई है, ठीक है? अब मान लो ये जो है, ये वाला पिरामिड सिर्फ लोकल गवर्नमेंट का है, ठीक है? ये वाला पिरामिड सिर्फ लोकल गवर्नमेंट का है कि वो किस तरह बटी हुई है। तो सबसे नीचे जो सबसे पहला जो टायर है, ठीक है, इस डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का, वो है ग्राम पंचायत, राइट? ग्राम पंचायत है वो। अब ग्राम पंचायत में जो भी लोग होते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, पंचेस, पंच कौन होते हैं? जो कि वार्ड मेंबर्स होते हैं, जो अपने अपने वार्ड से चुनकर आए होते हैं, ठीक है? और जो सरपंच वगैरह होते हैं, तो ये सभी लोग जो हैं वो आंसरेबल होते हैं टू द ग्राम सभा, ठीक है? बिकॉज इट इज़ द मेंबर ऑफ द ग्राम सभा हु इलेक्टेड दैम। तो हमने पढ़ा था कि जो गवर्नमेंट है, इट इज़ आंसरेबल टू इट्स पीपल। वो जो भी डिसीजन लेगी, वो जो भी स्टेप्स लेगी, उसके लिए उसको अपने लोगों को, जनता को एक्सप्लेन करना होगा, एक्सप्लेनेशन देनी होगी कि वो क्यों ले रही है वो स्टेप, उनका क्या क्या फ़ायदा है डिसीजंस लेती है जो भी वो। तो अपने डिसीजंस को वो सेफ गार्ड करती है कि हम ये डिसीजन इसलिए ले रहे हैं। इसी तरह जो ग्राम सभा है उसको जवाब देना होता है ग्राम पंचायत को, राइट? कि ग्राम पंचायत जो है जो भी डिसीजन लेगी वो ग्राम सभा को बताएगी कि ये हम इसलिए ले रहे हैं, ठीक है? और अगेन ग्राम सभा अगर खुश नहीं है तो ग्राम पंचायत को अपने डिसीजन चेंज भी करने पड़ सकते हैं। अब लोकल गवर्नमेंट में हमने यहाँ देखा कि एक लेवल तो गया ये ग्राम पंचायत का, अब इसके आगे दो और लेवल हैं, राइट? जो पंचायती राज सिस्टम है इसके आगे दो और लेवल हैं। तो पहला है ब्लॉक लेवल, जिसे जनपद पंचायत भी कहा जाता है और पंचायत समिति भी कहा जाता है। तो ये तीनों नाम जो है वो एक ही लेवल के हैं, ये सेकेंड वाले के। इसे ब्लॉक लेवल भी कहा जाता है, यही जनपद पंचायत भी और यही पंचायत समिति भी है, ठीक है? सारे नाम इस सेकेंड लेवल के हैं। अभी जो सेकेंड लेवल है पंचायत समिति, इसके अंदर बहुत सारी ग्राम पंचायत होती है, राइट? कि बहुत सारी, ये एक ग्राम पंचायत हो गई, दूसरी, तीसरी, तो इस तरह बहुत सारी ये ग्राम पंचायत किसके अंदर आएंगी? एक पंचायत समिति के, राइट? तो ये क्या हो गया, ये वाला बाहर वाला लेवल हो गया पंचायत समिति का, और ये अंदर ये जो छोटे छोटे ये जितने भी चीज़ें हैं ये हो गए ग्राम पंचायत। मतलब एक पंचायत समिति के अंदर काफ़ी सारी ग्राम पंचायत होती हैं। और अब इसके भी ऊपर एक और लेवल होता है, वो होता है डिस्ट्रिक्ट पंचायत का, और इसे ही जिला परिषद भी कहा जाता है। तो जो टॉप मोस्ट लेवल है लोकल गवर्नमेंट में, पंचायती राज सिस्टम में, वो है इसका, जिला परिषद का, राइट? और जिसे कि डिस्ट्रिक्ट पंचायत भी कहा जाता है, राइट? तो हम वापस से रिवाइज कर लेते हैं कि कितने लेवल हैं पंचायती राज सिस्टम में। उसमें भी थ्री लेवल्स हैं, राइट? तो थ्री लेवल कौन कौन से हैं? सबसे नीचे आएगा ग्राम पंचायत, उसके ऊपर आएगा पंचायत समिति, और सबसे ऊपर आएगा डिस्ट्रिक्ट पंचायत, राइट? तो इनके एक और नाम है, इनको कंफ्यूज मत होना इनके बीच में, कि पंचायत समिति को जनपद पंचायत भी कहा जाता है और ब्लॉक लेवल भी कहा जाता है, और डिस्ट्रिक्ट पंचायत को जिला परिषद भी कहा जाता है, राइट? सो आप इनमें से कोई भी वर्ड यूज कर सकते हो इसके लिए। अब जो ये टॉप मोस्ट लेवल है जिला परिषद, ये जो है इसका काम क्या होता है कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो भी डेवलपमेंट वगैरह का काम होता है उसका देखरेख जो है वो जिला परिषद का काम होता है। उसके पूरे प्लान्स वगैरह बनाती है किस तरह डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डेवलपमेंट होनी चाहिए,
किस तरह और चीज़ों को सही करना चाहिए, मेंटेनेंस वगैरह ये सारी चीज़। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कौन काम करता है? जिला परिषद, राइट, डिस्ट्रिक्ट पंचायत। और जो जिला परिषद है वो पंचायत समितिज के हेल्प से जो बाकी ग्राम पंचायत होती है उन तक जो भी फंड वगैरह होते हैं, पैसा होता है, वो पहुंचाती है, राइट। हमने देखा था ना कि ग्राम पंचायत को फंड्स कहाँ से मिलते हैं, तो जो गवर्नमेंट पैसे देती है वो किसके थ्रू होके आते हैं ग्राम पंचायत पे? जिला परिषद और पंचायत समितिज के थ्रू ग्राम पंचायत तक पैसे पहुंचते हैं। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कुछ गाइडलाइंस दे रखी हैं पंचायत से रिलेटेड, राइट, कि पंचायत किस तरह की होनी चाहिए, क्या क्या उसके काम होने चाहिए, कुछ कुछ उस तरह की गाइडलाइंस कॉन्स्टिट्यूशन ने दे रखी हैं। तो उन गाइडलाइंस के बेसिस पर हर एक स्टेट जो है हमारी कंट्री में, उसने अपने अपने लॉज बनाए हुए हैं पंचायत के लिए, राइट। तो सभी स्टेट में सेम लॉज नहीं है पंचायत के लिए, वो सभी जो लॉज हैं वो अलग अलग स्टेट्स ने अपने अपने तरीके से बनाए हुए हैं, और जो भी लॉज बनाए हैं वो किसके अंडर रह के बनाए हैं? वो कॉन्स्टिट्यूशन की जो भी गाइडलाइन है उसके अंडर ही बनाए हैं, राइट। और ये जो पूरा आइडिया है पंचायत का, ग्राम पंचायत, जिला परिषद हो गया, पंचायत समिति हो गया, इन सब का बेसिक आइडिया क्या है? कि लोगों को और ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज देना कि वो पार्टिसिपेट कर सकें गवर्नमेंट में, राइट, वो अपनी और वॉइसेस जो है, अपने मुद्दे हैं, आवाज़ हैं, उठा सकें। तो उनको ज़्यादा स्पेस देने के लिए, ज़्यादा बड़ा प्लेटफॉर्म देने के लिए कि वो लोग एक इंटरेक्ट कर पाएँ अपनी रिप्रेजेंटेटिव से और इस पूरी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में, और बढ़ चढ़ कर डायरेक्टली हिस्सा ले पाएँ। तो पूरा ये जो आइडिया है पंचायत का वो ये है, ताकि लोग जो हैं वो आसानी से पार्टिसिपेट कर पाएँ और अपनी आवाज़ उठा पाएँ। तो चलो हमारा ये चैप्टर खत्म हो गया, और अब एक बार पूरा चैप्टर रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या क्या पढ़ा, राइट। सो सबसे पहले हमने देखा कि हरदास विलेज में ग्राम सभा की मीटिंग होती है। तो ग्राम सभा क्या होती है कि वहाँ पे जो ग्राम पंचायत होती है और जो विलेजर्स होते हैं, जो गांव के लोग होते हैं, उनकी एक मीटिंग होती है। तो ग्राम पंचायत क्या होती है कि ग्राम पंचायत में वो लोग होते हैं जो कि चुनकर आए होते हैं, जिन्हें कि गाँव के लोगों ने चुना होता है, राइट। सो ग्राम पंचायत में सारे इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, तो उन इलेक्टेड मेंबर्स की और गाँव वालों की एक मीटिंग होती है, तो वही होती है ग्राम सभा, राइट। तो ग्राम सभा में सारे एडल्ट जो हैं वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वो मीटिंग का हिस्सा बन सकते हैं। तो उस ग्राम सभा में क्या होता है कि अलग अलग तरीके के मुद्दे उठाए जाते हैं कि लोगों की जो भी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं तो उनको बताते हैं लोग, और जो भी ग्राम पंचायत ने प्लान्स वगैरह बनाए हैं डेवलपमेंट के लिए, वो सभी वो लोग उनके आगे रखते हैं गाँव वालों के। उसके बाद हमने देखा कि ग्राम पंचायत की मीटिंग होती है। अब ग्राम पंचायत में कौन कौन होते हैं? वार्ड मेंबर्स। वार्ड मेंबर्स कौन से होते हैं कि एक जो पंचायत होती है उसको अलग अलग हिस्सों में बांट दिया जाता है, वार्ड्स में बांट दिया जाता है, और हर एक वार्ड से एक और एक मेंबर को चुना जाता है, तो वही हो गए वार्ड मेंबर्स, और जिन्हें पंच भी कहा जाता है। तो वो पंच जो है वो, और एक सरपंच जो कि पूरे ग्राम पंचायत का हेड होता है, प्रेसिडेंट होता है वो, और एक और मेंबर होता है, इसमें होता है सेक्रेटरी। और सेक्रेटरी जो है ये इंपॉर्टेंट है, ये इलेक्टेड मेंबर नहीं होता, ही इज अपॉइंटेड बाय द गवर्नमेंट, और उसका काम क्या होता है कि वो ग्राम सभा की मीटिंग्स होल्ड करवाता है, अरेंज करवाता है, ग्राम पंचायत की मीटिंग्स को अरेंज करवाता है, और पूरा रिकॉर्ड रखता है कि क्या क्या हो रहा है, क्या क्या नहीं हो रहा, ठीक है। तो इस तरह ग्राम पंचायत की मीटिंग होती है, और उसमें वो लोग डिसाइड करते हैं कि जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं लोगों को, उनको किस तरह सॉल्व किया जाए, और उनके इम्प्लीमेंटेशन के लिए प्लान बनाते हैं। फिर हमने देखा कि जो लेवल ऑफ पंचायत, राइट, सो लेवल ऑफ पंचायत में हमने देखा कि सिर्फ तीन लेवल होते हैं, राइट। सो फर्स्ट हो गया, हमने ग्राम पंचायत के बारे में पढ़ा, तो उसके अलावा दो और लेवल होते हैं, जो कि होते हैं पंचायत समिति, जो कि सेकंड लेवल हो गया, और सबसे टॉप पे होता है जिला परिषद, जो कि पूरे डिस्ट्रिक्ट के डेवलपमेंट के लिए प्लान्स वगैरह बनाता है। सो ये आपको मैंने थोड़ी सी समरी दे दी आपने पूरे चैप्टर में क्या पढ़ा। सो विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ आर चैप्टर नंबर 5 ऑफ क्लास 6 सिविक्स। आई होप यू लाइक दिस वीडियो, एंड इफ यू डू देन प्लीज गिव इट अ थम्स अप, and if you are new to the channel then please subscribe it and don't forget to press the bell icon so that you never miss an update. Please share it with your friends. So we will meet in the next video. Till then, keep working hard, stay healthy and happy. So bye bye.